प्लीज़ साथियों सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे अच्छा रिश्ता वही है जिसमें कोई किसी का दिल नहीं दुखाता, जैसे भक्त और भगवान का रिश्ता। कभी कभी सबसे ज़रूरी होता है उन लोगों से दूर जाना जो आपकी मौजूदगी में को महसूस ही नहीं करते। तेज दिमाग से लोग दूसरों की कमियां ढूंढ लेते हैं, पर बड़ा इंसान वही होता है जो अपने भीतर झांकने की हिम्मत रखता है। लोग अब मौसम की तरह हो गए हैं, कब कौन बदल जाए कोई भरोसा नहीं। जैसे बिना शादी लड़की पर बोझ का ठप्पा लगता है, वैसे ही बिना नौकरी लड़का भी घर वालों पर बोझ माना जाता है। जब पैसे कम हो तो खर्च सोच समझ कर करो, और जब ज्ञान कम हो तो बहस से बचो। यही समझदारी है। कभी कभी लोग हमें नहीं तोड़ते, हम खुद अपनी बातों से उन्हें मौका दे देते हैं। तो दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ सके और हम आपके लिए डेली वीडियो अपलोड करते रहें। थैंक यू सो मच।